अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको चिकन पकोड़े और आलू के पकोड़े बनाना सिखा रही हूँ। इसको बनाना बहुत आसान है और ये बन भी जल्दी जाते हैं और बनते भी बहुत अच्छे हैं। अब रमज़ान आ रहा है तो रमज़ान में इफ़्तार के टाइम बच्चे बड़े सभी इसको बहुत शौक़ से खाते हैं और ये बनाना भी बहुत आसान है और जल्दी बन जाते हैं ये। और इसके लिए हमें जिस चीज़ों की ज़रूरत होगी, ये 5 से 6 टेबल स्पून बेसन है और इसके लिए मसाले में ज़ीरा, और ये तकरीबन 1 टीस्पून ज़ीरा है और 1 टीस्पून बेकिंग पाउडर है और ये हाफ़ टी स्पून रेड चिली, हाफ़ टी स्पून नमक, हाफ़ टी स्पून हल्दी। और ये मैंने अदरक और लहसुन का पेस्ट लिया है क्योंकि चिकन में हम साथ डालेंगे तो उसमें अगर कोई स्मेल भी है तो वो नहीं होगी। और इसके लिए हमें चाहिए है धनिया, थोड़ा सा धनिया, और ये 3 अदद ग्रीन चिली। और मैंने चिकन को जो है बोनलेस चिकन लिया है और उसको मैंने टुकड़ों में लाइक क्यूब की तरह मैंने काट लिया है। और ये आलू हैं, आलू को भी मैंने लेके गोल गोल काट लिया है। तो अब मैं बेसन को नीम गर्म पानी में इसको मैं मिक्स करूँगी। देखिए मैंने अब बेसन को नीम गर्म पानी में अच्छी तरह मिक्स कर लिया है और इसको ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखना, इसको थोड़ा पतला रखना है क्योंकि ये चिकन और आलू के पकोड़े हैं खाली, तो इसको थोड़ा पतला रखना है। पर इतना पतला भी नहीं रखना कि बिल्कुल पानी की तरह, बस थोड़ा सा दूसरे पकोड़ों से थोड़ा सा इसको पतला करना है। अब इसमें मैं सारे मसाले ऐड करूँगी। ज़ीरा, हल्दी, नमक, रेड चिली, बेकिंग पाउडर। बेकिंग पाउडर से ये होगा कि आपके चिकन पकोड़े और आलू के पकोड़े काफ़ी अंदर से नरम भी रहेंगे और फूलेंगे भी। अब इन सब मसालों को अच्छी तरह मैं बेसन में मिक्स करूँगी जब तक ये सारे मसाले एक जान नहीं हो जाते। अब इसमें मैं हरा धनिया और ग्रीन चिली इसको भी डाल दूँगी। अब मैं इन मसालों को मिक्स करके इसके अंदर चिकन डालूँगी। इस चिकन का पीस मैंने इस साइज़ का काटा है, ना ज़्यादा छोटा ना बड़ा, आप क्यूब के साइज़ का काट सकते हैं। अब इसमें मैं चिकन डाल के इसको अच्छी तरह मिला के मैं इसको तकरीबन आधे घंटे के लिए रख दूँगी ताकि मसाला अच्छी तरह इसके साथ मिक्स हो जाए। अब मैंने चिकन बेसन के अंदर डाल दिया है। अब मैं इसको आधे घंटे के लिए इस मसाले को रख दूँगी। अभी मैं इसमें आलू ऐड नहीं कर रही, जब चिकन के पकोड़े बन जाएंगे तो उसके बाद फिर मैं बेसन में आलू को भी ऐड करूँगी और वो बाद में बनाऊँगी। अब आधे घंटे के लिए इस बेसन को मैं यहाँ पर रख दूँगी। अगर आप फ्रिज में रखना चाहें रख सकते हैं, अगर बाहर भी रखें तो सही है। अब एक कढ़ाई में ऑयल लेके उसको हम फुल आंच पे अच्छी तरह गरम कर लेंगे। और जब इसका देखना है इस स्टेज पे हम इसमें थोड़ा सा बेसन डाल के, जब तेल अच्छी तरह गरम होगा, पहले थोड़ा सा बेसन डाल के हम इसको देख लेंगे। देखें वो फ़ौरन ऊपर आ रहा है, तो इस स्टेज पे हम ये चेक कर सकते हैं कि हमारा नमक, मिर्च, सारे मसाले इसमें ठीक हैं। अगर नमक कम है या मिर्च आपको कम लगती है तो आप यहाँ पर उसको और ऐड कर सकते हैं। मैंने कढ़ाई पहले से चढ़ाई हुई थी इसलिए तेल गरम हो गया है। अब जब ये फुल गरम हो जाएगा तो हम इसकी आंच को मीडियम पे ले आएंगे। फिर इसमें चिकन निकाल के एक एक करके पीस इसमें डालते जाएंगे। इसमें इस तरह एक एक पीस शामिल करते जाएंगे। ऐसे ही चिकन का
और इसी तरह आलू का, इसको फुल आंच पे नहीं बनाना, इस पे आंच मीडियम रखनी है, क्योंकि फुल आंच पे फिर चिकन अंदर से नहीं गलेगा। ऊपर से वो क्रिस्पी हो जाएगा लेकिन अंदर से नहीं गलेगा, तो आपने ये आंच धीमी रखनी है। इसी तरह आप सारे पीस डाल दें जितना आप बनाना चाहते हैं। अब मैंने सारे चिकन वाले इसमें डाल दिए हैं। अब मैं आलू जो मैंने काट के रखे हुए हैं पानी में डाल के, अब वो मैं बेसन में मिक्स करूँगी। मेरी चूँकि फ्राई करने वाली कढ़ाई बड़ी है तो मैं अब सेम टाइम में इसमें आलू के भी डाल दूँगी, लेकिन अगर आपकी कढ़ाई छोटी है तो आप पहले चिकन के बना लें और फिर आलू के बना लें। इसी तरह मैं आलू को बेसन में डिप करके इसमें डालूँगी। इसका बेसन ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना, पतला रखना है। इसी तरह मैं एक एक करके आलू इसमें डालती जाऊंगी। 5 मिनट में इसको थोड़ी मीडियम आंच पे पकाने के बाद फिर मैं इसकी आंच थोड़ी तेज़ कर दूंगी। और मैं अभी इसको फ्राई करूंगी जब तक कि इनका कलर गोल्डन नहीं हो जाता। अब देखिए हमारे पकौड़ों का कलर गोल्डन हो गया है। अब हम इस स्टेज पे एक चिकन को निकाल के देख लेंगे कि ये अंदर से अच्छी तरह हुआ है कि नहीं, और इसी तरह आलू को भी निकालेंगे कि देखेंगे कि अंदर से ये कच्चे तो नहीं हैं। ये देखें कितना अच्छा और जूसी चिकन है, अंदर से अच्छी तरह गल गया है। और इसी तरह आलू भी, वो भी अच्छी तरह अंदर से हो गए हैं। तो अब हम इसका कलर, अगर आपको ज़्यादा इसको करना है तो आप इसको ज़्यादा देर तक कर सकते हैं फ्राई, कलर चेंज करने के लिए। अब मैं इसको डिश आउट कर लूँगी। इसको धीमी करके अब पकौड़ों को मैं बाहर निकाल लूँगी। प्लेट के ऊपर मैंने किचन रोल बिछाया है। अगर आपके पास किचन रोल नहीं है तो आप पेपर भी रख सकते हैं ताकि वो सारा तेल जज़्ब कर ले। ये देखें चिकन और आलू के पकोड़े कितने मज़ेदार हैं। रमज़ान के लिए ये बहुत परफेक्ट हैं। बच्चे बड़े सभी इसको बहुत शौक़ से खाएंगे। और इसके साथ मैंने दही में मिर्च डाल के उसकी थोड़ी सी चटनी बनाई है। आप इसको केचप के साथ भी खा सकते हैं और चटनी के साथ भी ले सकते हैं। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा रमज़ान में। आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो। शुक्रिया।